हम उन लोगों के साथ जुड़ना चाहते हैं जो हमारे जैसे होते हैं। एक जैसे सोच, आदतें, उठना बैठना सब सेम होता है। बिल्कुल जैसे हम होते हैं वैसा वो भी होता है। जो काम हम करते हैं वो भी करता है। लेकिन क्या उसके साथ उठना बैठना सही होता है? एब्सोल्युटली नॉट। जब तक हम अपनी जैसे लोगों के साथ रहेंगे हमारी सोच पहले जैसी होगी, ना ग्रोथ होगी, ना कुछ सीखने को मिलेगा। ग्रोथ तब होता है जब हम उन लोगों के साथ बैठते हैं जो हम जैसे नहीं होते, हमसे बेहतर जानते हैं, हमसे अलग सोचते हैं और तुम्हें अनकंफर्टेबल फील करवाते हैं। अपने जैसे नहीं, अपने से बेहतर लोगों के साथ उठना बैठना सीखो, वही तुम्हें नेक्स्ट लेवल तक ले जाएंगे।